सनफ्लावर राज्य के बीचों बीच एक पुराना बाग था जहां रंग बिरंगे फूल खिलते थे और चिड़िया सुबह शाम गाती थी। इसी बाग के कोने में एक लकड़ी का पुराना झूला लगा हुआ था। लोग कहते थे कि उस झूले पर कभी कोई नहीं बैठता और ना ही वो कभी हवा से भी हिलता था, इसलिए उसे सब खाली झूला के नाम से जानते थे। इस राज्य की प्रिंसेस थी प्रिंसेस अलीना, समझदार, दयालु और थोड़ी सी उदास। अलीना अक्सर महल के शोर से दूर इस बाग में आ जाती थी। उसे लगता था जैसे ये खाली झूला उससे कुछ कहना चाहता हो। एक शाम जब सूरज धीरे धीरे डूब रहा था और आसमान नारंगी रंग में रंग गया था, अलीना ने देखा कि झूला हल्की सी चींची की आवाज के साथ अपने आप हिल गया। हवा बिल्कुल भी तेज नहीं थी। अलीना का दिल तेज धड़कने लगा। ये कैसे? उसने धीरे से कहा। जैसे ही वो पास गई, झूला फिर से रुक गया, बिल्कुल खाली, बिल्कुल चुप। मगर अलीना ने महसूस किया कि हवा ठंडी हो गई है और बाग में एक अजीब सी खामोशी छा गई है। अचानक उसके कानों में एक हल्की सी आवाज आई, जैसे कोई दूर से बुला रहा हो। जो खाली दिखाई देता है वो हमेशा खाली नहीं होता। अलीना ने घबराकर इधर-उधर देखा, लेकिन वहां कोई नहीं था, सिर्फ वो झूला और उसके साथ जुड़ी एक अनजानी कहानी। उस पल अलीना को समझ आ गया कि ये सिर्फ एक पुराना झूला नहीं, बल्कि एक राज है जो उसका इंतजार कर रहा है। और जैसे ही चांद पूरा निकला, झूला एक बार फिर धीरे से हिलने लगा। उस रात प्रिंसेस अलीना अपने कमरे में सो नहीं पाई। उसके दिमाग में बार बार वही आवाज गूंज रही थी, जो खाली दिखाई देता है वो हमेशा खाली नहीं होता। सुबह होते ही वो बाग की तरफ चल पड़ी। फूल अभी भी वहीं थे, हवा भी नॉर्मल लग रही थी, लेकिन झूला वो बिल्कुल चुप खड़ा था। अलीना ने धीरे से उस झूले की रस्सी को छुआ। अचानक झूला खुद ब खुद हिलने लगा। इस बार हवा भी नहीं चली। फिर एक नरम उदास सी आवाज सुनाई दी, मैं तब हिलता हूँ जब कोई मुझे समझने आता है। अलीना डर गई, लेकिन भागी नहीं। तुम कौन हो? उसने पूछा। झूला धीरे से झूमता रहा। मैं उन यादों का बोझ हूँ जो कभी पूरी नहीं हुई। मैं उन सपनों का झूला हूँ जिन्होंने कभी उड़ान नहीं भरी। अलीना का दिल भर आया। क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ? झूला एक पल को रुक गया, फिर बोला, हाँ, लेकिन पहले तुम्हें अपना खालीपन समझना होगा। उस वक्त अलीना को महसूस हुआ कि वो खुद भी अक्सर भीड़ में अकेली महसूस करती थी। शायद इसीलिए झूला उसे बुला रहा था। शाम एलिना फिर बाग में आई। इस बार झूला सिर्फ हिला नहीं, उसके आसपास की जमीन हल्की सी चमक उठी। जैसे ही एलिना ने झूले पर बैठने की हिम्मत की, बाग का नजारा बदलने लगा। फूल धीरे धीरे धुंधले हो गए और एलिना ने खुद को एक खाली मैदान में पाया, जहां सिर्फ वो और झूला था। आसमान सफेद था, न दिन था न रात। झूला बोला, ये तुम्हारा और मेरा बीच का रास्ता है, यहाँ सिर्फ सच टिकता है। एलिना ने धीरे से कहा, मुझे लगता है मैं सब कुछ होते हुए भी अकेली हूँ। जैसे ही उसने ये कहा, मैदान में हल्की सी रोशनी फैल गई। झूला तेज झूमने लगा, इस बार उदासी के साथ नहीं, बल्कि राहत के साथ। जो अपना खालीपन मान लेता है वही उसे भर सकता है, झूले ने कहा। एलिना को समझ आ गया, ये झूला सिर्फ यादों का बोझ नहीं, बल्कि दिल को समझने का जरिया है। दूर कहीं एक नया रास्ता चमका और झूला धीरे से बोला, अब अगला सच तुम्हारा इंतजार कर रहा है। जब एलिना उस चमकते हुए रास्ते पर आगे बढ़ी, खाली मैदान धीरे धीरे एक पुराने बाग में बदलने लगा। इस बाग में पेड़ बड़े थे, लेकिन उनकी शाखें झुकी हुई लग रही थीं, जैसे वो भी किसी का इंतजार कर रहे हों। बीच में वही पुराना झूला था, मगर अब वो पहले से ज्यादा चमक रहा था। झूला ने धीमी आवाज में कहा, मैं कभी खाली नहीं था एलिना, मुझे खाली कहा गया। एलिना ने हैरानी से पूछा, कैसे? झूला झूमने लगा और उसके साथ ही हवा में तस्वीरें उभरने लगी। एलिना ने देखा, एक छोटी सी लड़की रोज इस झूले पर आकर बैठती थी, अपनी बातें शेयर करती थी, अपने सपने बताती थी। लेकिन एक दिन वो लड़की आना बंद हो गई। लोगों ने झूला देखा, खाली पाया और उस पर बैठना छोड़ दिया। उस लड़की का नाम भी एलिना था, झूला बोला। वो भी भीड़ में अकेली थी, बिल्कुल तुम्हारी तरह।
एलिना की आंखों में आंसू आ गए। तो तुम उसका इंतजार करते रहे? झूला धीरे से हिला। हाँ, और जब तक कोई अपना खालीपन लेकर मेरे पास नहीं आया, मैं खामोश रहा। एलिना ने अपना हाथ झूले की रस्सी पर रखा। उस पल उसे लगा जैसे किसी ने उसका बोझ हल्का कर दिया हो। अचानक बाग फिर से बदलने लगा। अब फूल ज्यादा रंगीन थे, हवा नरम थी और आसमान नीला हो गया। झूला तेज झूम रहा था, लेकिन इस बार उदासी के साथ नहीं, खुशी के साथ। झूला ने कहा, मेरा जादू तब पूरा होता है जब कोई अपना दर्द छुपाता नहीं। एलिना ने आंखें बंद करके कहा, मुझे लगता था प्रिंसेस होने का मतलब कभी कमजोर ना दिखना होता है, लेकिन अब समझ आया कि अपनी फीलिंग्स मानना भी ताकत है। जैसे ही उसने ये कहा, झूला की लकड़ी से हल्की रोशनी निकली और बाग के हर कोने में फैल गई। पेड़ सीधे हो गए, फूल मुस्कुराने लगे और हवा में हंसी सी गूंजने लगी। झूला धीरे से बोला, अब मैं खाली नहीं रहूंगा, क्योंकि तुमने मुझे याद दिलाया कि खामोशी भी बात करती है। दूर से महल की घंटी सुनाई दी। एलिना ने महसूस किया कि वो फिर से अपने बाग में है, लेकिन अब सब कुछ ज्यादा जिंदा लग रहा था। झूला वहां था, हिलता हुआ, इंतजार में नहीं बल्कि उम्मीद के साथ। सुबह की पहली धूप बाग में उतर रही थी। प्रिंसेस एलिना फिर से उस झूले के पास आई, लेकिन आज का मंजर बिल्कुल अलग था। जहां पहले खामोशी और उदासी थी, वहां अब नर्म सी खुशी महसूस हो रही थी। झूला धीरे धीरे हवा के साथ हिल रहा था, जैसे जिंदा हो। एलिना ने झूले पर बैठकर आंखें बंद की। उसे महसूस हुआ कि उसका दिल जो कब से भारी था, अब हल्का हो रहा है। झूले ने हल्की सी आवाज में कहा, तुमने मुझे खाली होने से बचाया, और खुद को भी। एलिना मुस्कुराई। मैं समझ गई हूँ, दर्द छुपाने से खत्म नहीं होता, उसे समझने से ही दिल भरता है। जैसे ही उसने ये कहा, झूला एक पल के लिए तेज झूमा और फिर बिल्कुल शांत हो गया। लेकिन इस बार खामोशी उदास नहीं थी, वो सुकून भरी खामोशी थी। बाग के फूल और ज्यादा खिल उठे। पेड़ों पर बैठी चिड़िया गाने लगी। लगता था जैसे पूरा बाग एलिना के साथ मुस्कुराने लगा हो। दिन बीतने लगे। अब सनफ्लावर राज्य के बच्चे रोज बाग में आते, झूला झूमता और हंसी गूंजती। खाली झूला का नाम धीरे धीरे भूल जाया गया। अब सब उसे खुशी का झूला कहते थे। प्रिंसेस एलिना ने भी बदलना सीख लिया था। वो अब सिर्फ राज्य की प्रिंसेस नहीं थी, बल्कि उन सब की दोस्त थी जो कभी अकेला महसूस करते थे। वो सबको यही सिखाती, अपनी फीलिंग्स छुपाना जरूरी नहीं, दिल भरना भी सीखना चाहिए। कभी कभी शाम को जब बाग खाली होता, झूला हल्की सी आवाज के साथ अपने आप हिलता, जैसे एलिना को याद दिलाता हो कि उसने एक खामोश राज को समझ लिया था। एलिना झूले की तरफ देखकर मुस्कुराती और सोचती, जो खाली लगता है वो सिर्फ इंतजार कर रहा होता है, समझने वाले का।